दोस्तों ये लड़का पानी की बोतल ले रहा होता है, तभी ये चोर इसका वॉलेट लेके भाग जाता है। तभी लड़का कहता है चोर इसे पकड़ो, मेरा वॉलेट लेके भाग गया। तभी यह पैसेंजर कहता है क्या हुआ भाई साहब। तभी लड़का कहता है भाई मैं एक बंदे से पानी की बोतल ले रहा था, तभी वो चोर मेरा वॉलेट छीन कर भाग गया। तभी लड़का कहता भाई तुम जाकर उसे पकड़ो। तभी लड़का कहता सामान है मेरा यहाँ। तभी ये पैसेंजर कहता भाई साहब तुम टेंशन मत लो, आपके सामान का मैं ध्यान रखूंगा, आप उस चोर को पकड़ो। तभी ये लड़का उसका बैग लेके भाग जाता है। वो लड़का चोर का ही साथी होता है। तभी ये लड़का चोर को ढूंढने लगता है और पानी वाले से पूछता है भाई तुम्हारे साथी ने वॉलेट चुराया और ने हरा कुर्ता पहन रखा है। तभी पानी वाला कहता है वो भाई वो चोर है, चोर वो हमारा साथी नहीं। तभी ये पैसेंजर फोन पे बात कर रहा होता है। तभी ये चोर कहता है साहब पानी की बोतल चाहिए। तभी ये चोर इसका ही मोबाइल लेकर भाग जाता है। तभी लड़का इसे ही पकड़ लेता है। तभी ये दोनों लड़के दोनों चोरों को मारने लगते हैं।